ଦୁଇଟି ତତ୍ତ୍ୱ ମଣିଷ ଭିତରେ କ୍ରିୟାଶୀଳ ଅଛି। ଗୋଟିଏ ଦୈବୀ ତତ୍ତ୍ୱ, ଆଉ ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ଦୈତ୍ୟ ତତ୍ତ୍ୱ। ଦ୍ୱୈତ ତତ୍ତ୍ୱରୁ ଦୈତ, ଦ୍ୱୈତ ତତ୍ତ୍ୱ ମଣିଷର ମନ ଏଇକ୍ଷଣି ଦେବତା, ଏଇକ୍ଷଣି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ରାକ୍ଷସ। ମନ କହୁଛି ନା ନା ଚୋରି କରିବିନି, ପୁଣି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କହୁଛି ହଁ ମ କରିଦେଲେ କ'ଣ କିଏ ଦେଖୁଛି, ଯଦି ଧରା ପଡ଼ିଲି ସିନା ଚୋର, ନ ଧରା ପଡ଼ିଲେ ମୁଁ ଧନବାନ, ତେଣୁ ଚୋରି କରିବା ଉଚିତ। ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଭାବୁଛି ମୁଁ ସଂଯମୀ, ମୁଁ ସାଧୁ ପ୍ରବୃତ୍ତିର ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱ। ଟିକିଏ ସମୟ ଗଲେ ଭାବୁଛି ନାଇଁ ମ କେହି ତ କେଉଁଠି ନାହାନ୍ତି, ତାହେଲେ ମୁଁ ଯଦି କାହା ପ୍ରତି ଅସଦ ଆଚରଣ କରେ କିଏ କ'ଣ ସାକ୍ଷୀ ଅଛି ନା ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ କରିଛି, ଏମିତି କେତେ ଘଟଣା କୁଆଡ଼େ ଘଟିଲାଣି ନା। ଆଉ ମଣିଷ ରାକ୍ଷସ ସାଜିବା ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ମାତ୍ର ସେକେଣ୍ଡ ଯଥେଷ୍ଟ, ମଣିଷ ଦେବତା ପାଲଟିବା ପାଇଁ ସେଇ ମନୋବୃତ୍ତି ସ୍ଥିର ହୋଇ ରହିବା ଦରକାର, ଯେଉଁ ମନୋବୃତ୍ତି ଦେଇକି ତାକୁ ଭଗବାନ ଜନ୍ମ କରିଛନ୍ତି। ତାର ଜନ୍ମ ସତ୍ୟରେ, ତାର ଜନ୍ମ ଧର୍ମରେ, ତାର ଜନ୍ମ ହେଉଛି କେବଳ ଆଉ କେବଳ ଦୈବୀ ତତ୍ତ୍ୱରେ, କିନ୍ତୁ ସେ ଦେବତତ୍ତ୍ୱକୁ ରାକ୍ଷସ ତତ୍ତ୍ୱରେ ମଣିଷ ପରିଣତ କରୁଛି। ମୁଁ କ'ଣ ଭୁଲ କହୁଛି ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରିବେ। ମହାପୁରୁଷ ମାଳିକାରେ ଏଇ ବିଚାରକୁ ସ୍ପଷ୍ଟ କଲେ, କ'ଣ ଲେଖିଲେ ମାଳିକାରେ, ଦିନକୁ ଦିନ ସମୟ ଭୟଙ୍କର ଲାଗେ, ଦିନକୁ ଦିନ ସମୟ ଭୟଙ୍କର ଲାଗେ, ମଣିଷ ରାକ୍ଷସ ଆଜି, ମଣିଷ ରାକ୍ଷସ ଆଜି ବିନାଶର ମୁଖେ, ଜୟ ଶ୍ରୀ ଅଚ୍ୟୁତ, ଜୟ ଜୟ ଶ୍ରୀ ଅଚ୍ୟୁତ, ଜୟ ଶ୍ରୀ ଅନନ୍ତ, ଜୟ ଜୟ ଶ୍ରୀ ଅନନ୍ତ ବୋଲି ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ମହାପୁରୁଷଙ୍କର ନିଜର ଅନ୍ତର୍ନିହିତ ପ୍ରବୃତ୍ତି, ନିଜର ଅନ୍ତର୍ନିହିତ ପ୍ରକୃତି, ଏହି ପ୍ରବୃତ୍ତି ଆଉ ପ୍ରକୃତିକୁ ମଣିଷ ଆୟତ୍ତ କରି ନ ପାରି ଆଜି ଏଭଳି ସ୍ଥିତି ଉତ୍ପନ୍ନ କରିଛି ଯେ ବହିର୍ଭାଗରେ ଥିବା ପ୍ରକୃତିକୁ ମଧ୍ୟ ନଷ୍ଟ କରିଦେଇଛି। ଆପଣ ମୋତେ ଚିନ୍ତା କରି ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ ବିଚାର କରି କହିବେ, ଆଗରୁ କ'ଣ ଏତେ ଘନ ଘନ ବଜ୍ରପାତରେ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟୁଥିଲା, ବଜ୍ରପାତ ହେଉଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଏଭଳି ବଜ୍ରପାତରେ ମୃତ୍ୟୁ କ'ଣ ହେଉଥିଲା, କିଏ କାହାକୁ ଅଭିଶାପ ଦେଲେ କହୁଥିଲେ ତୋ ମୁଣ୍ଡରେ ବଜ୍ର ପଡ଼ୁରେ, କିନ୍ତୁ ସେମିତି ସତ ହେଉନଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଆଜିକାଲି ତାଳ ଗଛ, ନଡ଼ିଆ ଗଛ ପରି ଗଛମାନଙ୍କର ସଂଖ୍ୟା କମିଗଲା। ଗୋଦଣ୍ଡା ଚଷିଲେ ଆମେ, ଗୋଦଣ୍ଡା ହରିଲେ ଆମେ, ମଶାଣୀ ଭୂଇଁରେ ଘର କଲେ ଆମେ, ଯୁଆଡ଼େ ଚାହିଁବ ସିଆଡ଼େ କୋଠା ମାଳ ମାଳ, କୋଠାରେ ଥିବା ବିଭିନ୍ନ ଧାତବ ଦ୍ରବ୍ୟ ବିଜୁଳିର ଶକ୍ତିକୁ ଆକର୍ଷଣ କରି ଆଣୁଛି। ଏଇ ଆକର୍ଷଣକୁ ସହିବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ଗଛମାନଙ୍କର ଶକ୍ତି ଥିଲା, ଚଡ଼କ ତାଳ ଗଛରେ ପଡ଼ି ତାଳ ଗଛ ପୋଡ଼ି ମରୁଥିଲା, ଗୁଆ ଗଛ ବଞ୍ଚି ଯାଉଥିଲା, ନାଇଁ ଆଉ କ'ଣ ସେମିତି ହେଉଛି, କାହିଁକି ହେଉନାହିଁ ନା, ବନାନୀ ସବୁଜ ବନାନୀ ବନ ପ୍ରଦେଶକୁ ଆମେମାନେ ନଷ୍ଟ କରିଦେଉଛେ, ଏମିତି ସ୍ଥିତି ହେଲାଣି। ପରିବେଶବିତ୍ମାନେ ଚିନ୍ତା କଲେଣି, ଗୁରୁତ୍ୱର କଥା, ଇଏ ଭାରି ଗୁରୁତ୍ୱର କଥା। ଏ ସାରା ପୃଥିବୀର ଫୁସ୍ଫୁସ୍ ହେଉଛି କିଏ, ସାରା ବିଶ୍ୱକୁ ଉତ୍ତମ ଅମ୍ଳଜାନ ଯୋଗାଉଛି କିଏ, ଚିର ହରିତ ଅରଣ୍ୟ ଆମାଜାନ ଅବବାହିକାରେ ବିଶ୍ୱ ମଣ୍ଡଳରେ ଥିବା ସେଇ ସବୁଜ ଜଙ୍ଗଲ, ଏତେ ବଡ଼ ଜଙ୍ଗଲଟା ବି ଧୀରେ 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 ସଙ୍କୁଚିତ ହେଉଛି, ନଷ୍ଟ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ବିଚାର କରନ୍ତୁ ଆଜି ଆମେ ପରିବେଶ ଉପରେ କି ଅତ୍ୟାଚାର କରୁଛେ, କ'ଣ ଭୟଙ୍କର ସ୍ଥିତି ହେବ, ମଣିଷ ସମାଜ କାହିଁକି ବିନାଶ ମୁଖକୁ ଯାଉଛି, ଆଉ ମଣିଷ କାହିଁକି ରାକ୍ଷସ ପାଲଟି ଯାଇଛି, ଦୁଇଟା କଥା ଆମେ ବିଚାର କରି କରି ଚାଲିବା। ମହାପୁରୁଷ ମାଳିକା ଗ୍ରନ୍ଥରେ ଲେଖିଲେ, କହିଲେ ମନରେ ପଶିବ ଭୟ ହତାଶ ଯେ ଜାଣ, ମନରେ ପଶିବ ଭୟ ହତାଶ ଯେ ଜାଣ, ଆଉ ଛେରୁଆ ଛାନିଆ ଲୋକେ ମରିଯିବେ ଜାଣ, ମରିଯିବେ ଜାଣ, ବୋଲ ଜୟ ଶ୍ରୀ ଅଚ୍ୟୁତ, ଜୟ ଜୟ ଶ୍ରୀ ବୋଲି ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ମହାପୁରୁଷଙ୍କର କହିଲେ, ମଣିଷମାନେ
निज भितर स्वाभाविक भाव भय पाइबे काईक भय पाइबे कहिले जे भूल काम करूची के ही न जानिले मध्य माँ जाने बाप मन जाने पाप एई मन देवत्वरु अवतरित होई जेतेबेले राक्षस तत्व आड़कु गतिशील हो जाउची से पाप करूची बोली से निजे बुझीची सेथिपाई से भयालु सेथिपाई से छेरुआ प्रतिदिन प्रति मुहूर्त लगुची मुझे या भूल करी से भूल करी हुए तो से भूल मत दंड मिलुची हुए तो से भूल मत दंड भविष्य में मिल पाए प्रतिदिन प्रति मुहूर्त मनुष्य संकुचित ही रोचे कारण जे चोरी करे नारी करे ठकामी करे भांडामी करे प्रतारणा करे ताकु अनेक गुड़े फैब्रिकेटेड लाइफ बंचवाक पड़े आड़ साड़ प्याच पका जीवन कि जी सतरे बंचुची सतटा तो सत ताकु मिछ सत कही आड़ साड़ ठकाठकी कर बंचवार आवश्यकता ना महापुरुष कहिले किछि वर्ष परे आजि ठारु जानि रख किछि वर्ष परे आजि ठारु जानि रख पानि जे मिलिब नाही पानि जे मिलिब नाही फाटिब जगत श्री श्री अच्युतानंद महापुरुषंकर माँ मैंने बाबा मैंने विचार कर जेमिति आमे बिना विचार रे अविचारित भाव भूई खोलुचे भूई तलु जल निष्कासन करुचे नदी नालर जल वर्तमान जो अवस्थारे अछंती आमे पूर्वरु प्रार्थना करूतले नद्याः सुनाव्याः भवन्तु नदी माने उत्तम रूपरे नाबचालनर योग्य होइकि सबुबेले रहन्तु आउ नई गर्भरे पाणी नाही आज्ञा उपर मुंडरे बंध करिकि बिजुली शक्ति उत्पादन करिबा केनाल द्वारा चाष करिबा एई सबु कथा मनरे पुरेई आमे एभळी स्थिति सृष्टि करिचे नदीरे आउ पाणी नाही महानदी में पा अच्छी काठजोड़ी पा अच्छी सुवर्णरेखार पा अच्छी ब्राह्मणी बैतरणी पा अच्छी उपरे ब्रिज होमें बस कि ट्रेन में गला तलू को नहीं देखुना ये पा नुहे तो छोट छोट पोखरी भाया नदी पठा भितर दुशुंत ए कौ बर्षा दिने टिके कौन पा आसूँ ना ना नदी शुखला नदीर पेटटा जदि शुखला हे पाख पड़ोशी गाँ मान जलस्तर तलू पल सहरांचल रे अधिक जल कलकारखाना अधिक जलर आवश्यकता जिते लोक संख्या बढ़ुंट से अधिक अधिक नलकूप भूई तलकूप सब या बोरवेल होल जलस्तर ह्रास पाला प्रत्येक वर्ष भिन्न भिन्न सहर रे भिन्न भिन्न स्थान रे जलस्तर तार निम्न को जाउची बोली गणनाकारी माने परिवेशवित माने घोषणा कर जल संपद अधिकारी माने कहते जलस्तर तलकू गला ताल मालिकार बाणी सत हे अल्प दिन गले अल्प वर्ष पर खोल भी पा मिल बेसी बाट जावा दरकार ना आपण मैंने भल भाव जानती आमरी पखापाखी अंचल टिकए टाण खरा कू पोखरी शुखला आमको पा मंदे मिलेना कहले समय आसुची समय आसुची तीनि बार ती सत्य महापुरुष कहले थरे नुह दिथर नुह हे राम मु तीनि थर सत्य करिकि कहुची एभली समय आसुची कौन जल विहुने मरिबे निश्चय जीव जगत मनीष राक्षस साजिची प्रकृति उपरे अन्याय भाव अत्याचार बढ़ई दे अरे घर खंडे करियो बोली जदि दीटा गच्छ काटुच गोटे गच्छ तो लगाओ आम प्रत्येक निज को पचार जीवन भितर आम कतोटा गच्छ लगे पूर्वर थी आज्ञा बड़ बड़ गच्छ बर गच्छ अस्वस्थ वृक्ष फल न दिंतु लिंब वृक्ष फल न दिंतु लोक रास्ता कड़े लगे नईकूल लगे एवं आम कहीं जत्न नौने गच्छटिए लगेवा निहाती जरूरी गोटे गच्छ मनीष ठारू ढेर अधिक दिन बंचे दीपुरुष तीन पुरुष पर्यंत सुरक्षा दिए छाया दिए जल दिए कारण
वृक्षरु जो जलीय बाष्पता पत्र बाहर से मेघ सृष्टि हवा खूब संभव हुए। मेघ हेले सिना भूईरे जल पड़ भूईरे जल पड़े सिना जलस्तर बढ़ तेणु शुण कौन लेखाला नई कू पोखरी तो सब जीव सुखी भूतल पानी उपरे थाउ तोर मती जय श्री अच्युत जय जय श्री अच्युत जय श्री अनंत जय जय श्री अनंत माटी रे जन्मिव नाही दुब घास जान विषाक्त वायुरु सबु हेब हीन गुण जय श्री अच्युत जय जय श्री अच्युत जय श्री अनंत जय जय श्री अनंत बोलिए श्री श्री अच्युत आनंद महापुरुष शंकर बिलवाड़ी सब वर्तमान कन्वर्ट हो गला परिवर्तित हो गला कौटी की घर द्वार को घर ढी को सेठी घर हो गला बिलवाड़ी रे आउ चाष ना बिल गुड़ाक सब पड़िया हो गला आउ कहीं चाष करिया को भल पाऊना बाड़ी वृत्ति भल आउ रोजगार ना तेणु भिन्न पथरे रोजगार पाई जुव समाज आगे चली माटी दुब घास जन्मिव ना महापुरुष अच्युतानंद मालिकार लिखिले महापुरुष मालिका ग्रंथरे कलम कले जे मनीष दानव साजिची से तार विनाश क्रमशः धीरे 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 अग्रगामी हो मनीष राक्षस विनाश दिगरे जाता को आम विरती पूर्व आलोचना करूले माँ मैंने बापा मैंने महापुरुष कहले मन दे शुणतु ना बहिव झांजी पवन देह पोड़ी जीव सते कि निया बरसा पृथ्वी परे हेव जय श्री अच्युत जय जय श्री अच्युत जय श्री अनंत जय जय श्री अनंत बोलिए श्री श्री अच्युतानंद महापुरुष शंकर खीत आप तेज मरुतव्य मनाई आम जलर कथा आलोचना करूले आप जल विध्वंस आड़ को जाऊँ जल दूषित तो होउची नदी जल दूषित तो, नदी जल सब काम घर जिते वर्ज्य पा आम जिते प्रकार डिटर्जेंट व्यवहार करूचे लुगापटा को धोवापी से गुड़ाक के पाने में मिलाती ना से गुड़ाक एमती कूढ़ कूढ़ हो जाए समुद्र भितर सब डिपोजिट है समुद्र में जल जीव मैंने सब मले छट छट है आमे पृथ्वी उपर ए विश्व उपर अत्याचार कर चलचे आम बुझी पारने हौ आमर गति कड़क ना ध्वंस आड़ को हूँ पुणी एवं पवन रहा कहगला अग्निर कथा कह जा अग्नि वर्षा हे आकाशरु खरा दिन आंब पाचिव सपुरी पाचिव नाना प्रकार फल आम पाचिव परिवेश सुंदर अनुभव हुए मन पड़ू आपणकर पादिन से मो पाठ बही कथा अजा बुढ़ा केमी चांचरा टीए काखरे जाकी आंब बगिचारे शोला पेट उपर थल पेट उपर तार आंबटाए झड़ी पड़े दाते दाते खाऊला आउ से दिन अच्छी मुह कान पोड़ी जाऊँ आउ बाहर को बाहरी हम ना बहब झांजी पवन देह पोड़ प्रचंड अग्नि वर्षा सत्यमी निया किए वर्षा करदे जाऊँ आखि झलसी जा कौन से रोगर ना वर्तमान जो रोग को आम कहे प्रचंड खरारे छटकिना प्राण चली जाऊँ रोग तो नुहे एक स्थिति व अवस्था अंशुघात सनस्ट्रोक माँ मैंने बापा मैंने शुण शुण कले पवन रे देह जली जाऊ सत्वर पवन बहिले टे शांति मिलता बोली मन कहूँ हेले हौनी कौन हो ना संतुली जीव ए नर देख पृथ्वीर मनीष मैने लू लू एक गरम पवन प्रवाह सी बहिले बुढ़ा बुढ़ी टोका टोकी जिते लोक अच्छा छट छट ही मरी जाती बड़ कष्ट जीवन धारण करती मनीष मैने पवन तातिला निया आकाशरु वृष्टि है पानी मिलिबो नै बंचिबा किमिति महापुरुष सुंदर शब्द लेखिले समग्र विश्व रे
ध्वंस लीला जे चालीव भूमिकम्प होई एही धरणी थरीव जया श्री अच्युता जया जया श्री अच्युता जया श्री अनंता जया जया श्री अनंता बोलिए श्री श्री अच्युतानंद महापुरुषंकर एबे कहगला माटीर कथा माटीरे आमे खणी खनन करिबा नारे कोइला लुहापत्थर ये सब नाना प्रकार कथा आमे खोलुचे आज्ञा भूं तलु तलु खोली खोली करी सब माल काढ़ी देलेनी भूं तलुटा फंपा होगलानी उपरे सहर बसेचे आमे सहरटा कोउ दिन भूमि भितर को धसी जीव पहाड़ पर्वत को फटे कोउठी ग्रानाइट पाइबा कोउठु नाना प्रकार बोल्डर पत्थर पाइबा रास्ता घाट घर करिबा सेथिपई आमे केते विस्फोरण न करौचे से विस्फोरण प्रभाव रे माटी थरिलाणी नाना प्रकार आणविक परीक्षा आमे लुचेकिरी भूंतले करूचे विभिन्न प्रकम्प को सहुचि किए ना ए माटी आउ गोटी मजादार कथा जानिचंती हुए तो आमे केही अनुभव करिने एते एते जो कोठा बाड़ी सब छिड़ा होइछि विशेष करी अमेरिका परी शहर रे प्रत्येक वर्ष अमेरिकार भूतल दबी दबी जाऊची 2 सेंटीमीटर लेखाए दबी दबी जाऊची अमेरिकार जियोलॉजिस्ट माने भूतत्वविद माने गणना करी कहिछंती ता माने भूमिकंप भूई धसिबा पातालगामी हबा ये एक साधारण प्रक्रिया हो गलाणी मनीष राक्षस साजिची दानव साजिची आउ से दानव साजिबार फलाफल हाते हाते पाउची आउ कौन कहगला अकाल वज्रपात रे प्राणी नाश जीव नाही नथिव त किछि शब्द शुभिव जया श्री अच्युता जया जया श्री अच्युता जया श्री अनंता जया जया श्री अनंता बोलिए श्री श्री अच्युतानंद महापुरुषंकर अकाल वज्रपात सुकिलारे वज्र पड़ो मेघ नथिव बिना मेघरे वज्रपात ये एक विचित्र कथा जो कथा आम पूर्वर भी चर्चा करूले महापुरुष से कथा निजस्व मालिका ग्रंथ से रचना करी कहिले कहिले एभली काईकि हबो ना आमर जो विभिन्न प्रकार वैज्ञानिक परीक्षा निरीक्षा विविध प्रकार कार्यक्रम चली मेघमाला मैंने आज्ञा नाना प्रकार चार्ज पार्टिकल भितर धरिकी अच्छा दीटा मेघ पखापाखी गले युक्तात्मक अणु विजुक्तात्मक अणु परस्पर भितर प्रवाह आरंभ कर दिंती ताहा ही चकमक विजुली लाइट रे परिणत हो जाए एवं प्रचंड शब्द सृष्टि करे पवन रे पवन रे बही बही जाऊथवा दीटा मेघ बाड़े हेले ये विज्ञान प्रमाण आज्ञा महापुरुष से ही विज्ञान को नहीं आम आगे थो कहते अरे विज्ञान तू तो महाअज्ञान विज्ञान पढ़वा जाणवा ना पृथ्वी सीना टे कल्याण करतु ए पृथ्वी उपरे तू अत्याचार करुचु रे मानव तोर धीरे धीरे ध्वंस आड़ को गति होशा भर सा सबूरी भगवान पासे आहे तुम्हे भगवान रख मोते से जया श्री अच्युता जया जया श्री अच्युता जया श्री अनंता जया जया श्री अनंता मठ बाड़ी मंदिर रे चहल पड़िव मठ बाड़ी मंदिर रे चहल पड़िव आहा भक्त डाकिबे आहा भक्त डाकिबे होई डहल भिकल जय श्री अच्युता जय जय श्री अच्युता जय श्री अनंता जय जय
बोली श्री श्री अच्युतानंद महापुरुषंकर चहल पड़ीज मठ रे चहल पड़ीज मंदिर रे गहली लगिज भिड़ लगिज आज्ञा देखुना आउ कौन मंदिर भितर को पर्वपर्वाणी जानी यात्रा उत्सव में प्रवेश करोटी जो विभिन्न प्रकार जानी यात्रा उत्सव चलू कि गहली नाना प्रकार गहली भितर मन टिके बेस्तिया होते भी प्रभु पाखे प्रार्थना करूँ महापुरुष भक्ति बढ़े दियो, भक्ति बढ़े दियो, जिते लोक आसी तुम पाख को व्याकुल शरणागत हवापाई प्रभु तांको भितरे भक्तिर प्राबल्य एत सृष्टि कर दियो, से माने त्राही माम बोली शरणागत हुवंतु। आपण जो सृष्टि रक्षण लीला करने को आसवे सृष्टि को रक्षा करने अवतरित हे आपण अवतरित है हृदय भक्ति अच्छी बोली जाणी एम को रक्षा करेंगे। गहल चहल मठ से बढ़ी गहल चहल मंदिर मानक बढ़ी तीर्थक्षेत्र लीला क्षेत्र में गहल चहल बढ़ी ये एक आनंदर कथा। आम भी व्यक्तिगत भावे से खूब आनंदित किंतु प्रार्थना रही आज्ञा व्यक्तिगत चरित्र बदलू। खाली मठ मंदिर बुलीगले हेनी ना खाली जा मंदिर भिड़ बढ़े तो हेनी ना ता भितर मंदिर जीवा पक्षरे जो प्रच्छन्न कारणटी निहित अच्छी ताकि देवता समर्पण भक्ति देवी पाखे समर्पण भक्ति मठ मन को शून्य करी शून्य करी मन जदि शून्य हम ताल तो आप राक्षस पर मातिबे पुणी प्रकृति उपर अत्याचार करेंगे। प्रकृति पाखे शरणागत हुओ बसंबद हुओ प्रकृति को धन्य धन्य करी प्रशंसा कर प्रकृति को साहय कर सहयोग कर जिते पार निज स्वार्थ सिद्धि पाई कल कारखाना इत्यादि इत्यादि प्रतिष्ठा कर सेपटे जंगल बढ़ाओ पहाड़ पर्वत फटे गच्छ काटी राति अधरे बिकी कौन लाभ अच्छी लोभरे पड़ी सीना आम एमती करूचे ध्वंसमुख को जाऊ मनीष समाज को बंचे रखापी महापुरुषंकर सतर्कवाणी जे मठ बाड़ी मंदिर रे गहली बढ़े अंतर रे भक्ति रखी त्राही माम बोली डाकी शरणागत हुओ रक्षा मिलीज। आज बाणी ये विश्राम नियंतु दुई बार गुरुस्मरण भज भज रे मनुआ त्राही अच्युत जप जप रे मनुआ त्राही अच्युत भज भज रे मनुआ त्राही अच्युत जप जप रे मनुआ त्राही अच्युत भज त्राही अच्युत जप त्राही अच्युत भज त्राही अच्युत जप त्राही अच्युत भज आनंद मन रे त्राही अच्युत जप जप रे मनुआ त्राही अच्युत भज भज रे मनुआ त्राही अच्युत जप जप रे मनुआ त्राही अच्युत भज भज रे मनुआ त्राही अच्युत जप जप रे मनुआ त्राही अच्युत भज भज रे मनुआ त्राही अच्युत जप जप रे मनुआ त्राही अच्युत बोली श्री श्री अच्युतानंद महापुरुषंकर। Yeah।